Well, 1st of July 2017 changed the way India paid taxes. One of the biggest tax reforms created equally big anxiety and confusion. It's been now more than a year and people have learned the ropes, but still there are many queries. To enlighten us on the nuances and implication of the changed norms for the handicraft sector, we have with us Mr. Manoj Kumar Goyal. He's been enlightening us on the topic of GST for many seminars now. He's a fellow member of the Institute of Chartered Accountants of India. He has experience of over 1.5 decades across multifarious industry spectrums. Currently, he's working as senior partner with RHMS and company, and he's a visiting faculty also in many institutions. He has been giving lectures on different topics in the accounts and taxation domain, and for the past 5 years he has been totally focusing on the area of indirect taxes. Before I ask him to start his seminar, there's a good news. Well, he's written his fourth book on GST, and I request we congratulate him for this. We congratulate him for this, and we'll be launching it after the seminar. So why don't you take over? Sure. Another repeated opportunity to be amongst you once again. And during the short break, Mr. Basi was telling me that I need to start with the positives of what all has improved since 1st July 2017 as far as GST is concerned. So the kind of gathering, the number of people who are here to listen to the GST issues itself tells us the story as to how GST has got settled now. Because in the previous seminars, we usually had much more people coming in and a lot of gatherings. And as you rightly said, man, that there was a lot of anxiety and confusion. But I think with the passage of time, it has the dust has settled. And many confusions have arisen now. So with this, I think a lot of things which used to be huge confusions, and as exporters, the biggest one was that hamara refund kab aayega. And now I think most of the exporters, even all of us who are here to discuss the GST provisions today, would acknowledge that in one or the other form, the refunds have now started coming in most of the cases. Probably they are up to date, received by many exporters, and in certain cases there may be some problems still here and there, but largely the refunds have also started coming in. So that's the big relief and news. But at the same time, we shouldn't be forgetting that during this 1.5 years of journey, government has actually relaxed a lot of provisions and requirements for the time being. But it does not really mean that they have done away with the requirement. So the larger one is the Form 3C. I mean, most of us have now started taking as if Form 3B and GSTR1, which are the main monthly returns that everybody is filing. We've started taking it granted that probably these are the only two returns that we need to file. And there is no other requirement as far as the statutory compliances are concerned. So if you recall, in the beginning when GST was implemented, it was required to file GSTR 1, 2, 3 and then matching of imports, etc. But in the course of some confusions and some practical issues in the beginning, a lot of things were relaxed. But now is the time when we have to really make up of whatever we have left in the compliances. So I will quickly talk about what all we need to prepare, since most of the balance sheets, the tax audit dates have been extended once again to 31st of October. So that is why I think in many cases the balance sheet and the tax audit reports might not have been filed. Otherwise, in many cases they would have already been completed. But still, if somebody has not yet finalized the balance sheet, so there are a few points that I would like to highlight. जो हमें GST में अपनी balance sheet 31st March 18 की finalize करने से पहले ध्यान में रखने चाहिए. So एक important चीज जो सब लोग शायद
ज्यादातर एक्सपोर्टर जितने भी मैंने देखे हैं उन सब ने मिस किया है, वो है एक फॉर्म ITC 04, ITC 04 जॉब वर्क से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस के लिए एक फॉर्म है, पर मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ द एक्सपोर्टर्स आर नॉट इवन अवेयर अबाउट दिस फॉर्म, और जो लोग अवेयर भी हैं उनके पास ये इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, तो ज्यादातर केसेस में ये फॉर्म फाइल नहीं हुआ है। फॉर्चुनेटली फॉर द लास्ट टाइम इसकी डेट एक्सटेंड हो गई थी, जुलाई 17 से लेके और सितंबर 18 तक जितने भी ITC 04, इट्स अ मंथली फॉर्म, एवरी मंथ वी हैव टू फाइल, बट सभी की डेट एक्सटेंड करके 30 सितंबर हो गई थी टिल 31 अगस्त, 14 महीने की जो भी आपकी GST ITC 04 के रिटर्न्स थी उनकी एक्सटेंडेड डेडलाइन 30 सितंबर की थी। बट मेरे हिसाब से बहुत सारी फाइलिंग अभी ITC 04 की भी नहीं हुई है, एंड दैट कुड क्रिएट अ ह्यूज प्रॉब्लम। सो जहां कहीं भी आपका कोई भी मटेरियल जॉब वर्क पे जा रहा है और वो जॉब वर्क होने के बाद वापस आता है, तो उसके लिए ITC 04 एक मैंडेटरी फॉर्म है, मंथली भरा जाएगा, कंपैरेटिवली सिंपल फॉर्म है। बट प्रॉब्लम ये कि एक्सपोर्टर्स के केस में इन मेनी केसेस आई हैव हर्ड कि उनके पास जॉब वर्क से रिलेटेड डिटेल्स अप टू डेट नहीं होते, रिकंसिलिएशन विद द जॉब वर्कर्स उतना इजी नहीं है, बट फिर भी ये एक कंपलसरी फॉर्म है जो फाइल करना है जरूर। तो इसके बारे में कोई क्वेश्चंस हो तो आप बता सकते हैं, पर अदरवाइज ITC 04 इज अ मैंडेटरी रिक्वायरमेंट, डेट एक्सटेंड होने के बाद भी खत्म हो गई है, 30 सितंबर वॉज द एक्सटेंडेड डेडलाइन, बट अभी भी उसके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं है, सो वी मस्ट फाइल दिस फॉर्म एज अर्ली एज इट कैन बी। सो इफ देर आर एनी कंफ्यूजन और क्वेश्चन अराउंड ITC 04 वी कैन डिस्कस, बट अदरवाइज इट्स अ सिंपल फॉर्म, मैंडेटरी टू बी फाइल्ड एवरी मंथ। जिनका जॉब वर्क के लिए बाहर नहीं जाता उन्हें कुछ भरने की जरूरत नहीं है, ITC 04 सिर्फ जॉब वर्क के लिए ही रिक्वायर्ड है। सो व्हेन यू से इन टू डिफरेंट टाउन्स यू हैव टू वर्कशॉप्स इन द सेम स्टेट और दे आर डिफरेंट इन डिफरेंट स्टेट, इन द सेम स्टेट नो नीड टू फाइल अ जॉब वर्क, ओनली अक्रॉस द स्टेट, नो इट कैन बी अक्रॉस द स्टेट एज वेल इन ऑल केसेस, इवन इफ यू हैव टू डिफरेंट वर्कशॉप्स ऑफ योर ऑन इन डिफरेंट स्टेट्स, यस यू हैव टू फाइल ITC 04। But in case you are sending your products for some job work outside to a third party, where the person concerned who is doing the job work is not related to you, he is an independent third party, then you have to file ITC. Change जो पिछले दो तीन एक महीने में तीन चार बार change हो चुका है, वो है rule number 96 sub rule 10, और ये rule refunds के लिए है. This specifically applies to the cases of refunds. We all know कि exporters के लिए refund apply करने के दो process हैं, या तो आप IGST pay करके export कीजिए और फिर refund आपके पास automatically account में आएगा, और या फिर आप LUT file कीजिए, उसके against आप refund application file करेंगे और department से manually refund आपको मिल जाएगा। ये दो process हैं। इसमें एक बड़ा confusing condition है उन लोगों के लिए जो with payment of GST में export कर रहे हैं। आप में से बहुत सारे लोगों को याद होगा, स्टार्टिंग में जब जीएसटी आया था तो लगभग सभी एक्सपोर्टर्स या मोस्ट ऑफ द एक्सपोर्टर्स ने डिसाइड किया था कि हम एलयूटी के अगेंस्ट एक्सपोर्ट करेंगे, बिकॉज देयर वाज नो पॉइंट इन बेसिकली पेइंग एडिशनल टैक्सेस, सो एवरीबॉडी डिसाइडेड दैट वी विल फाइल एलयूटीज एंड देन आस्क फॉर रिफंड फ्रॉम द गवर्नमेंट। बट बाय द टाइम 5-6 महीने जब बीत गए तो सबको समझ में आया कि एलयूटी के अगेंस्ट रिफंड लेना ज्यादा डिफिकल्ट है, so people more or less started switching from the LUT method to the with payment method, and now I think the ratio is 80-20, probably 80% of the exporters are exporting their goods with payment of IGST and maybe 20-25%, and this is all hypothetical, my own figures, I don't have any data on this, but with my practical experience I've seen that most of the people have now switched to with payment of IGST mode. So, ये जो प्रॉब्लम है जो रूल 96-10 जिसकी मैं बात कर रहा हूं, ये उन्हीं लोगों के लिए है जो विद पेमेंट ऑफ आईजीएसटी मोड में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। प्रॉब्लम क्या है, 96-10 ये कहता है कि अगर आपने कंसेशनल रेट पे जो 0.01% पे आप गुड्स परचेस करते हैं, इन सर्टन केसेस इफ यू आर मर्चेंट एक्सपोर्टर यू आर अलाउड टू बाई गुड्स एट 0.10% टैक्स इफ यू आर डूइंग दैट, or if you are importing your goods under EPCG licenses or under advance authorizations,
then you are not entitled to claim refund of IGST in the IGST payment mode. तब उस केस में अगर आप एडवांस ऑथराइजेशन के अगेंस्ट कुछ एक्सपोर्ट कर इंपोर्ट करते हैं, ईपीसीजी के अगेंस्ट इंपोर्ट करते हैं, या आप डिस्काउंटेड रेट पे जो 0.1% वाला क्लॉज है उसमें कुछ भी परचेज करते हैं, तो आप विद पेमेंट ऑफ आईजीएसटी में एक्सपोर्ट नहीं कर सकते. ये बड़ा कंफ्यूजिंग रूल्स है, बहुत सारे एक्सपोर्टर्स को ये मालूम भी नहीं था. ये 23 अक्टूबर 2017 में पहली बार रूल आया था, उसके बाद इसका क्लेरिफिकेशन आया फिर सितंबर में, इनफैक्ट अगस्त लास्ट में फर्दर अमेंडमेंट आया फिर से 9th of October, अभी 4-5 दिन पहले, एक हफ्ता पहले फिर से ये अमेंड हुआ है. अभी प्रेजेंट पोजीशन ये है कि अगर आप ईपीसीजी लाइसेंस के अगेंस्ट कैपिटल गुड्स इंपोर्ट करते हैं तो आप विद पेमेंट ऑफ टैक्स में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एडवांस ऑथराइजेशन के अगेंस्ट इंपोर्ट करते हैं कुछ भी, जहां आप विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स इंपोर्ट कर रहे हैं, जीएसटी नहीं पे कर रहे, तब भी आप विद पेमेंट ऑफ आईजीएसटी एक्सपोर्ट नहीं कर सकते. और अगर आप कंसेशनल रेट 0.1% पे एज मर्चेंट एक्सपोर्टर कुछ खरीद रहे हैं तब भी आप विद पेमेंट ऑफ आईजीएसटी मोड में एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, फिर आपको मैंडेटरीली एलयूटी मोड में ही जाना पड़ेगा. सो आई थिंक आई बीन एबल टू क्लेरिफाई एज टू व्हाट इज द करेक्ट पोजीशन, एंड आई एम श्योर देयर आर मेनी एक्सपोर्टर्स, इनफैक्ट इन ऑल personal case also, in many cases we have in one or the other way violated, because itna frequent changes aaya isme ki hum logon ko bhi samajh mein nahi aaya ki itni jaldi hum apna process kaise change kare. So if there are any questions we can further deliberate, but the conclusion is ki agar if you are importing something against advance authorization or EPCG, then you should not be exporting under with payment category, then you should be exporting under LUT category only. अभी तक सेटल नहीं हुआ है वो 3 महीने के रिफंड का है, जुलाई अगस्त और सितंबर, ये 3 महीने ट्रांजिशन पीरियड था जहां पे हायर रेट ऑफ ड्रॉबैक के केस में जीएसटी का रिफंड अवेलेबल नहीं था. देयर वाज अ क्लियर कट प्रोविजन इन द जीएसटी लॉ दैट इफ यू आर एक्सपोर्टिंग अंडर हायर ड्रॉबैक, एंड दिस अप्लाइज ओनली फॉर 3 months फ्रॉम जुलाई अगस्त एंड सितंबर, 3 months इफ यू एक्सपोर्टेड अंडर हायर ड्यूटी ड्रॉबैक then you are not entitled to claim refund of GST. So there were many permutation combinations discussed. In many cases, people started asking, initially calculation kiye bina, bahut sare exporters ne higher drawback claim kar liya. But later on they realized ki higher drawback se jitna fayda hua, usse kahin zyada nuksan GST ka refund claim nahi karne mein ho gaya. And then they thought, is there a possibility that we can surrender the differential amount, we can come back to the lower drawback and also claim GST. So now recently the customs has issued a clarification which is in the nature of circular. This is circular number 37, they've very recently issued, where they have clarified now ki agar aapne higher drawback mein already claim kar liya hai तो उन 3 महीनों में आपको जीएसटी का रिफंड अब नहीं मिल सकता. इवन इफ यू इंटेंड टू सरेंडर द डिफरेंशियल अमाउंट ऑफ हायर ड्रॉबैक एंड वांट टू क्लेम जीएसटी एज रिफंड, इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज दे से इट वाज अ वेल थॉट ऑफ डिसीजन दैट एवरी एक्सपोर्ट दैट यू मेड यू हैड गिवन अ डिक्लेरेशन कि हम लोग हायर ड्रॉबैक क्लेम कर रहे हैं, और क्योंकि हायर ड्रॉबैक क्लेम कर रहे हैं इसलिए हम जीएसटी नहीं क्लेम करेंगे, तो अभी ये आप यू टर्न नहीं ले सकते हैं. So this has been clarified and now a settled position कि अगर आपने higher drawback ले लिया है तो अब आप IGST का refund या GST का refund claim नहीं कर सकते हैं. उसके अलावा भी बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से जुलाई अगस्त सितंबर के मंथ के refunds लेने के लिए बहुत सारे plans बनाए. एक major plan ये भी है कि जुलाई अगस्त और सितंबर में जो purchases हुई हैं उनमें जितना भी tax GST लगा है, most of the exporters are trying to link that the purchases made during these 3 months were actually exported after 30th September, which means beginning 1st of October. तो उन लोगों का ये argument है कि हमने जो भी purchases जुलाई अगस्त और सितंबर में किए जिसपे GST लग के आया वो हमने इन 3 महीनों में export ही नहीं किए, और जो condition थी वो इन 3 महीनों में जो product हमने export किए हैं उनमें हमने higher drawback claim किया है, तो क्योंकि वो प्रोडक्ट्स हमारे पुराने स्टॉक में पड़े हुए थे जिनका रॉ मटेरियल या फिनिश्ड गुड्स 30 जून को मेरे पास स्टॉक में अवेलेबल था, मैंने वही प्रोडक्ट्स
एक्सपोर्ट किए हैं तीन महीने में। बहुत सारे लोगों ने कहा कि पूरे तीन महीने ही मेरा 30 जून वाला स्टॉक एनफ था, और जो माल मैंने 1 जुलाई के बाद खरीदा वो सारा 1 अक्टूबर के बाद बेचा है। कुछ लोगों ने थोड़ा ज्यादा रैशनल अप्रोच लिया, उन्होंने कहा 2 महीने का स्टॉक मैंने अक्टूबर में बेचा है, तो 1 महीने का जीएसटी उन्होंने सरेंडर कर दिया, जुलाई का, अगस्त और सितंबर का उन्होंने क्लेम कर लिया। बहुत सारे लोगों ने 45 डेज का क्लेम किया, 45 डेज का सरेंडर किया है। बट मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा कि जहां भी हमने जुलाई, अगस्त और सितंबर में कुछ भी रिफंड क्लेम किया है अलोंग विद हायर ड्रॉबैक, तो सारे के सारे रिफंड एप्लीकेशन हमारे रिजेक्ट हो गए हैं। लेकिन ये रिजेक्शन वही हुआ है जहां एप्लीकेशन अंडर LUT था, बिकॉज विद पेमेंट ऑफ GST में तो कोई अप्रूवल या सैंक्शन रिक्वायर्ड ही नहीं होता। विद पेमेंट तो ऑटोमेटिक है, आपने GSTR 3 भी भरा, GSTR 1 भरा, अगर आपके शिपिंग बिल डिटेल्स और बाकी सब जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो सब करेक्ट है तो वो ऑटोमेटिकली मैच होता है, कस्टम से आपको रिफंड मिल जाता है। तो बहुत सारे लोगों ने अगर LUT में रिफंड नहीं मिल रहा तो वही बैलेंस उन्होंने यूज करके विद पेमेंट में एक्सपोर्ट कर दिया और वो सारा रिफंड इनडायरेक्ट मेथड से ले लिया। बट आई जस्ट वॉन्ट टू क्लैरिफाई कि अगर आपने विद पेमेंट ऑफ टैक्स में जुलाई, अगस्त और सितंबर में एक्यूमुलेटेड ITC का रिफंड इनडायरेक्टली भी ले लिया है, सो दैट इज स्टिल सब्जेक्ट टू स्क्रूटनी, एंड इफ द रेवेन्यू अथॉरिटीज फाइनली आर ऑफ द ओपिनियन दैट दिस वॉज नॉट टू बी गिवन एज रिफंड टू यू, so we should be ready for the penal consequences by paying interest as well as fighting for penalties also. तो अगर हमने जुलाई, अगस्त और सितंबर के ऐसे refunds भी indirectly claim कर लिए हैं बावजूद इसके कि इन तीन महीनों में हमने higher drawback भी लिया था, तो इसका ये मतलब नहीं है कि scrutiny नहीं होगी, उस केस में भी scrutiny हो जाएगी। So that is another point. Welcome sir. एक और पॉइंट इन्हीं तीन महीनों को लेके, अभी तक दो बात हमने डिस्कस की। पहला, इन तीन महीनों में बहुत सारे लोगों ने इनडायरेक्टली विद पेमेंट ऑफ टैक्स से एक्सपोर्ट करके उसका रिफंड क्लेम कर लिया है। दूसरा, LUT के अगेंस्ट बहुत सारे लोगों ने इन तीन महीने का रिफंड अप्लाई किया विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन कि ये आइटम्स हमने 1 अक्टूबर के बाद एक्सपोर्ट किए। अब जो सबसे लास्ट बट इक्वली इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बहुत सारे लोगों ने GST का रिफंड तो नहीं लिया, उन्होंने LUT के अगेंस्ट भी ये रिफंड क्लेम नहीं किया, विद पेमेंट के अगेंस्ट भी क्लेम नहीं किया, लेकिन उनके 3B में या ITC लेजर में आज भी अपीयर हो रहा है, उन्होंने रिवर्स नहीं किया है। मेनी पीपल हैव नीदर टेकन द रिफंड अंडर LUT रूट फॉर दीस 3 मंथ्स। आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट जुलाई, ऑगस्ट एंड सेप्टेम्बर 2017। सो देयर इज अ थर्ड कैटेगरी ऑफ SSCs ऑल्सो वेयर they have neither taken the refund through the LUT mode nor they have claimed the refund under the with payment mode, but still the input tax credit of purchases made during these 3 months are still lying in their input tax or ITC ledger. Aur huge, bahut sare bade exporters ke case mein ye amount bhi huge hai, it runs into crores. So neither they have claimed the refund but still it is lying in their ITC ledger. So I just wanted to clarify कि ITC ledger में जो balance आपके पास पड़ा रहता है, government के point of view से that is nothing but availment of input tax credit. So अगर ये establish होता है कि input tax आपके लिए entitled नहीं था, आपने उसको use भी नहीं किया, उसका refund भी claim नहीं किया, domestic sale के against भी use नहीं किया, आज भी आपके ITC ledger में ही पड़ा हुआ है, उस case में भी tomorrow the department may go against you, they can issue at least penalty notice also for the amounts which are lying only in your ITC ledger for which you have neither claimed refund under LUT nor you have claimed refund under with payment of tax mode. So agar aapke paas aisa ITC bhi pada hai jo ideally reversed hona chahiye tha but wo reversed nahi hua, तो भी वो गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अवेल है, चाहे आप ये एक्सप्लेनेशन दें कि मैंने इसको कभी भी यूज नहीं किया है। सो आई होप आई एम एबल टू क्लेरिफाई दैट फ्रॉम द गवर्नमेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू व्हाट एवर इज लाइंग इन योर ITC लेजर इवन इफ इट इज अनयूटिलाइज्ड दैट टेंटमाउंट्स टू अवेलमेंट ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट एंड इफ इट वॉज नॉट लेजिटिमेट
to be claimed that input tax credit, then they can still issue a penalty notice on that as well. So आप अगर इन तीन महीने के कोई भी input tax credits हैं जिनको reverse करना भूल गए हैं, जो ideally reverse होने चाहिए थे, तो वो आप जरूर reverse कर दें. Last but not the least, एक school of thought ये भी है कि ये तीन महीने का input tax credit मुझे refund तो नहीं मिलेगा, because law में जो provision है वो इतना ही है कि आपको अगर higher drawback में आपने duty drawback claim किया है तो आपको इन तीन महीने का GST इनपुट टैक्स क्रेडिट का रिफंड नहीं मिलेगा. लेकिन कहीं पे भी क्लियरली ये नहीं लिखा हुआ कि अगर मैं डोमेस्टिक सेल करता हूं तो क्या वही इनपुट टैक्स क्रेडिट में डोमेस्टिक सेल के अगेंस्ट भी यूज नहीं कर सकता, या फ्यूचर में कभी डोमेस्टिक सेल करूंगा तो उसके अगेंस्ट भी यूज नहीं कर सकता. ऐसा कहीं नहीं लिखा, एटलीस्ट मुझे कहीं नहीं मिला कि आप उसको यूज नहीं कर सकते. उसमें सिर्फ ये लिखा है कि आप रिफंड क्लेम नहीं कर सकते. सो बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनके डोमेस्टिक सप्लाईज भी हैं या फॉर एनी अदर पर्पसेस दे नीड टू पे सम टैक्सेस, सो दे कैन स्टिल थिंक ऑफ यूटिलाइजिंग दैट इनपुट टैक्स क्रेडिट फॉर डोमेस्टिक सप्लाईज, बिकॉज देयर इज नो क्लियर कट प्रोहिबिशन ऑफ नॉट, द ओनली प्रोहिबिशन इज नॉट टू अप्लाई फॉर रिफंड, बट देयर इज नो प्रोहिबिशन फॉर नॉट यूटिलाइजिंग दैट इनपुट टैक्स क्रेडिट. सो देयर आर फोर पॉइंट्स दैट आई हैव मेड ऑन specifically for the period from July to September, because I personally realized that many of the exporters are still not sure ki 3 mahine ke input tax credit ka kya karna hai, aur agar zyada bade amounts hain to definitely it's a question, it's a concern. Jab aap balance sheet finalize kar rahe hain to kya aapko wo input tax credit apni balance sheet mein as an asset show karna hai, ya wo expense out karke apni balance sheet se write off karna hai. Because अगर आप उसको एसेट शो करेंगे तो obviously आपके प्रॉफिट ज्यादा है, अननेसेसरीली आप उस पे इनकम टैक्स भी ज्यादा पे कर रहे हैं, और अगर वो क्लेम आपको मिलना ही नहीं है तो इट इज बेटर टू राइट ऑफ दैट क्लेम विद इन द मंथ ऑफ मार्च 2018 ओनली, सो दैट यू डोंट एंड अप पेइंग अननेसेसरी टैक्सेस, इनकम टैक्स एटलीस्ट. मैंने वही बोला सर कि ये जो ITC पड़ा हुआ है, अगर आपने हायर ड्रॉबैक से एक्सपोर्ट किया था, आपने हायर ड्रॉबैक क्लेम किया है, तो क्लियरली डिनाइड है कि आपको ये 3 महीने का ITC ना तो LUT मोड से रिफंड मिलेगा और ना ही विद पेमेंट मोड से रिफंड मिलेगा. दोनों केसेस में रिफंड नहीं मिल सकता, और आप उसको डोमेस्टिक पर्पस के लिए अगर यूज करना चाहें तो पॉसिबिलिटी है, बिकॉज उसके लिए कहीं पे भी डिनाइल नहीं है सच. हाँ बिल्कुल, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूं सर. मैं सिर्फ आपको एक प्रैक्टिकल वर्जन बता रहा हूं कि हमने भी इसी प्रिमाइस पे बहुत सारे एप्लीकेशन फाइल किए थे रिफंड के. उसमें हमने ये कैलकुलेशन बनाया था कि जुलाई अगस्त में मैंने जो एक्सपोर्ट किया है वो मेरा 30 जून का स्टॉक था, और जो मैंने जुलाई अगस्त में खरीदा है जिसपे GST लग के आया है वो मैंने 1 अक्टूबर के बाद बेचा है, तो मुझे इसका रिफंड मिलना चाहिए. बट डिपार्टमेंट का ये कहना है कि सीधा सीधा रूल है जुलाई अगस्त और सितंबर, इसमें कैरी फॉरवर्ड या टेक फॉरवर्ड का कोई रूल नहीं है. जुलाई अगस्त सितंबर में ड्रॉबैक लेंगे तो ITC नहीं मिलेगा, ड्रॉबैक लोअर लेंगे तो ITC मिलेगा. वो कह रहे हैं हमारे पास ऐसा कोई तरीका नहीं है कि हम आपका स्टॉक वेरीफाई कर लें, हमारे पास ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे हम ये चेक कर लें कि आप जो कह रहे हैं कि ये मेरा 30 जून का स्टॉक था वही मैंने जुलाई और अगस्त में एक्सपोर्ट किया है, और ये मेरा जो भी मैंने जुलाई अगस्त में खरीदा है वो सब अक्टूबर में एक्सपोर्ट किया है, ये कैलकुलेट करने के लिए या चेक वेरीफाई करने के लिए मेरे पास टीम ही नहीं है यहाँ पे. इनफैक्ट गुड़गांव में बहुत सारे केसेस में तो मुझे ये जवाब मिला, इवन DC लेवल के लोगों से भी बात हुई तो उन्होंने मुझे यही कहा कि मेरे पास इतनी टीम ही नहीं है कि मैं आपका ये डेटा वेरीफाई करूं. दे सेड हमारे पास सिंपल, एक तो इतने सारे रिफंड एप्लीकेशंस हैं और सिंपल रूल है जुलाई अगस्त और सितंबर हायर ड्रॉबैक नो ITC नो रिफंड, लोअर ड्रॉबैक ऑल द ITC एंड रिफंड, दैट्स इट. सो ये प्रैक्टिकल वर्जन है डिपार्टमेंट का, दो वी आर प्लानिंग टू फाइट अगेंस्ट देम, वी आर फाइलिंग अपील्स विद द कमिश्नर, बट प्रैक्टिकल व्यू मैंने आपके साथ शेयर किया सर. मैं भी आपके व्यू से बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूं कि जून का स्टॉक अगर मैंने जुलाई में एक्सपोर्ट किया तो उस पे मुझे हायर ड्रॉबैक क्यों नहीं मिलेगा? 25 जुलाई तक तो शिपिंग बिल में ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं था लोअर ड्रॉबैक का. 25 जुलाई तक शिपिंग बिल में ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं था कि आप लोअर ड्रॉबैक क्लेम कर सकते हैं. नहीं, बट उसमें बाद में तो उन्होंने कुछ ऑप्शन दिया होगा. बाद में तो दिया था कि 25 जुलाई तक जो एक्सपोर्ट हो गया वो ऑप्शन था ही नहीं. ये लड़ने का पॉइंट है सर, ये हमारे लॉजिकली तो सही है ना, जो 30 जून तक का जिस एक्सपोर्टर के पास स्टॉक अवेलेबल है जी सर, उस पर तो हायर ड्रॉबैक क्लेम करने का उसका राइट. बिल्कुल सर, मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि उसका राइट बनता था.
चलिए सर आप कुछ कह रहे थे। नहीं मेरे हिसाब से, अगर मेरे ओपिनियन में जाएंगे तो नहीं करना होगा सर। लोकल सेल में जो आपने ITC यूज किया है उसके लिए कोई मनाही नहीं है, सिर्फ आपने रिफंड क्लेम नहीं करना था, वो आपने नहीं किया है तो दैट इज सफिशिएंट। बट दिस इज माय व्यू, डिपार्टमेंट कैन डेफिनेटली आस्क क्वेश्चन ऑफ दिस इज वेल, बट मेरा व्यू यही है कि आपने अगर डोमेस्टिक सेल में यूज किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में जिनको पता लगा कि रिफंड नहीं देना चाहिए था, फिर उन्होंने उसका जो ड्रॉबैक का इतना हायर ड्रॉबैक का अमाउंट था वो उन्होंने होल्ड कर दिया। सर ये तो क्या है कि इंडिविजुअलिस्टिक डिसीजन है ना, वहां पे भी हमारे जैसे लोग बैठे हुए हैं, तो जिसको जितना समझ में आ रहा है ऐसी गलतियां तो काफी जगह हुई है। अल्टीमेटली होगा क्या इसका? देखिए अगर लीगली चलेंगे सर तो हायर ड्रॉबैक, अगर आप प्रूव नहीं कर पाएंगे कि ये मेरा 30 जून का स्टॉक था जो अभी हमने बात की, तो हायर ड्रॉबैक और ITC क्लेम दोनों आपके लिए अलाउड नहीं है। अगर गलती से डिपार्टमेंट ने दे भी दिए हैं तो दे आर एंटाइटल्ड टू आस्क फॉर रिफंड इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। नहीं उन्होंने जो हायर ड्रॉबैक का अमाउंट है ना वो उन्होंने होल्ड कर दिया। अच्छा पूरा ड्रॉबैक ही होल्ड कर दिया? जितना हायर ड्रॉबैक का अमाउंट था वो अमाउंट उन्होंने अभी नेक्स्ट ITC से होल्ड कर दिया, मतलब जो डिफरेंशियल अमाउंट है वो होल्ड कर दिया। फिर तो ठीक है, फिर आपके लिए तो बढ़िया है। नहीं बढ़िया तो है लेकिन लीगली क्या होगा इसका? नहीं अगर देखिए लीगली तो फिर वही पोजीशन है, ये सर्कुलर आने के बाद तो क्लियर है कि अगर आपने अप्लाई हायर ड्रॉबैक किया था तो आपका हक बनता है कि अगर उन्होंने होल्ड किया तो डिफरेंशियल ड्रॉबैक आपको डेफिनेटली मिलना चाहिए, लेकिन GST का क्लेम आपको नहीं मिलना चाहिए। अगर बिल्कुल लीगली चलेंगे तो तरीका यह है कि आप अपना GST का रिफंड ब्याज के साथ वापस कीजिए और जो हायर ड्रॉबैक का आपका पैसा होल्ड हो गया है वो आपको वापस लेना चाहिए। ये तो बिल्कुल सीधा सीधा तरीका है और उसके बाद तो फिर लड़ाई है। GSTR1 was filed correctly. GSTR3 में instead of 31B the accountant clicked 31A. अब उसकी rectification कैसे है? ये एक्चुअली सर बहुत बड़ा चैलेंज है। हम क्या कर रहे हैं, ऐसा बहुत सारे जगह पे हुआ है जहां 31A is basically general sale and 31B is export sale. So ideally we should have shown everything under export sale, but by mistake we have shown the sale in the normal category, right? So jab aapka with payment of GST mein aap refund claim karte hain to wo match karta hai 31B ka figure aapke GSTR1 ke sath. Ab GSTR1 ki sale higher hai aur GSTR3B mein koi sale hi nahi hai to aapka refund reject kar deta hai. Iska ek jugad tarika humne ye kiya, department ko ek letter likha कि ये 31A में गलती से आ गया है, दिस फिगर इज 31B एक्चुअली, एंड इन द नेक्स्ट मंथ वी हैव फाइल्ड द एग्जैक्ट अमाउंट व्हिच वाज मिस्ड टू बी रिपोर्टेड इन 31B। हमने उसको नेक्स्ट मंथ की 3B में 31B में डाल दिया। नाउ आपकी सेल डबल हो गई, 31A में अननेसेसरीली सेल आ रही है बट 31B में अब आपने एडिशनल सेल डाल दिया, तो जो आपका रिफंड है वो प्रोसेस हो जाएगा, लेकिन डिपार्टमेंट को आपको एक, क्योंकि माइनस फिगर वो एक्सेप्ट नहीं करता, तो 31A में जो करेक्शन करना चाहते हैं वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि माइनस के फिगर एक्सेप्ट नहीं करता अनलेस यू हैव अ डोमेस्टिक सेल। इफ यू हैव ऑनगोइंग डोमेस्टिक सेल देन यू कैन स्टिल एडजस्ट दैट इन द फॉलोइंग मंथ्स, बट इन योर केस यू विल ओनली हैव टू इंटीमेट टू द डिपार्टमेंट एंड देन पुट द फिगर्स इन 31B सो दैट योर रिफंड इज प्रोसेस्ड एंड यू ऑल्सो डिक्लेयर विद द डिपार्टमेंट कि ये 31A की जो फिगर है ये गलत है, ये हम रेक्टिफाई करना चाह रहे हैं बट कोई तरीका नहीं है, इसलिए हमारे पास जब तक ये नहीं हो पा रहा तब तक हम ऐसे ही चला रहे हैं इसको। द मोमेंट दे कम आउट विद एन ऑप्शन कि आप माइनस फिगर डाल सकते हैं तो आप उसको ठीक कर पाएंगे सर, ऐसा हमने प्रैक्टिकली एक दो केसेस में किया है। पर वो डबल नहीं एंट्री हो जाएगी लेजर में से, तो डबल माइनस हो जाएगा, एक 31B में चला गया जी और 31A में भी आपने उसको डिक्लेयर कर दिया। नहीं फिर आप LUT मोड में रिफंड अप्लाई कीजिए सर, क्योंकि विद पेमेंट में चले जाएंगे तो फिर प्रॉब्लम होगी। फिर तो एक तो आपने जैसे ही 31A में डाला तो आपका पैसा ऑलरेडी डेबिट हो गया, अब आप 31B में भी अगर विद पेमेंट वाले मोड में जाएंगे तो डबल डेबिट हो जाएगा वो एक तो रिफंड, अगर उतना पैसा है बैलेंस में तो एक रिफंड आ जाएगा लेकिन 31A का जितना एक्सेस चला गया है वो नहीं आएगा, वो तो आपको डिपार्टमेंट से फॉलो अप करके मैनुअल ही दोबारा लेना पड़ेगा। उसका डिपार्टमेंट को भी पता नहीं है प्रोविजन कैसे चलना है। एक्चुअली सर डिपार्टमेंट में भी हर लेवल के लोग हैं, कुछ लोग जो थोड़े प्रोएक्टिव हैं जिनको सिस्टम की समझ है, जो समझते हैं कि इस तरीके की मिस्टेक होगी वो लोग प्रोसेस कर रहे हैं, जिनको नहीं समझ में आ रहा वो सिंपली कहते हैं कि हमें आइडिया नहीं है कि कैसे होगा, ये जब होगा तब देखा जाएगा। ऐसे तो मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, हमारे केस में ए पर्सन का 17.5 लाख रुपए का टैक्स बी पर्सन के अकाउंट में जमा हो गया। गलती से हमारे लड़के ने दो विंडोज एक साथ ओपन कर रखे थे, ए क्लाइंट और बी क्लाइंट का,
तो उसने जो ए क्लाइंट का एक्चुअल डेटा था जिसमें 17.5 लाख की टैक्स लाइबिलिटी आ रही थी, वो उसने बी क्लाइंट के 3B में पंच कर दिया सारा और उसी में ही टैक्स भी जमा कर दिया। टैक्स तो ए क्लाइंट के बैंक अकाउंट से जमा हुआ है क्योंकि बी की तो मिल के रिटर्न थी, उसमें कोई डेटा ही नहीं था, बट वो दोनों एक साथ ओपन करके रखे हुए थे, उसने तो सारा डेटा भी बी में डल गया और टैक्स भी जो एक एक बैंक अकाउंट से चला गया बी में। अब जो ए क्लाइंट है वो एक गवर्नमेंट कंपनी है और बी एक प्राइवेट कंपनी है जिनके यहाँ हमेशा रिटर्न निल होती है। बी के यहाँ गवर्नमेंट कंपनी ने हमसे कहा कि 17.5 लाख रुपए हमें वापस दो क्योंकि हमें नहीं तो हमारी नौकरी चली जाएगी, इतने सारे लोगों के रहते हुए हम बैंक से पैसा डेबिट कैसे हो गया। और ए ने बी ने बोला कि भाई पैसा तो सरकार के यहाँ चला गया, मेरे यहाँ तो कुछ आया नहीं है, आप गवर्नमेंट से पैसा वापस ले लो। तो ये बात जुलाई 2017 की है, अभी तक 17.5 लाख रुपए सरकार के पास ही है और अब फाइनली हम हाई कोर्ट में रिट फाइल कर रहे हैं क्योंकि नीचे डिपार्टमेंट इसमें कुछ भी हेल्प नहीं कर पा रहा, जैसे कि ये रिफंड देने का कोई तरीका ही नहीं है हमारे पास, आपने गलत रिटर्न फाइल कर दिया, जीरो टैक्स लायबिलिटी की रिटर्न आपने 17.5 लाख की बना दी और वो पे भी कर दिया, तो हमारे पास कोई तरीका नहीं है इसको ठीक करने का क्योंकि माइनस की फिगर वो उसमें लेता ही नहीं। तो ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स तो हैं सर अभी क्योंकि सिस्टम और लॉ में डिफरेंसेस हैं। यस सर। सर जीएसटी वाज सपोज्ड टू बी अ सिंपलीफिकेशन ऑफ एवरीथिंग सर, नाउ व्हाट यू आर सेइंग इज तो कॉम्प्लिकेटेड ही होता जा रहा है, especially with the ignorance of the people who are dealing with this matter. So, what are we supposed to do? Sir, actually it is really a Herculean task to implement such a huge law change in a country like ours. So, I would still say that whatever was possible to be done has been done. But training thousands and thousands of people and telling them what to do on the system, that too on an altogether different law, is really difficult. So we must appreciate, अभी 6 महीने पहले हमारे सेमिनार में पूरे 1.5 घंटे की डिस्कशन सिर्फ रिफंड पे हुई थी कि किसी का भी रिफंड नहीं आ रहा, बट अभी आई एम हैप्पी टू से दैट नन ऑफ अस इज सेइंग कि मेरा रिफंड नहीं आ रहा। मैंने और रावत जी ने बहुत सारे क्वेश्चंस फेस किए हैं पहले 6 महीने में, सिर्फ एक ही मुद्दा होता था कि हमारा रिफंड नहीं आ रहा। तो अभी कम से कम रिफंड से हम आगे नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट दी प्रोसीजरल लैप्सेस, सम मिस्टेक्स दैट वी हैव कमिटेड आवरसेल्व्स आल्सो। It is not that we have not committed any mistakes. So all these points that we are discussing are because the mistakes have been committed from our side. Sir ka jo case hai usme 31B ki jagah aapne figure 31A mein dal diya. Mera jo case hai wo A client ka paisa maine B client ke account mein dal diya. So we are also committing some mistakes. I understand ki un mistakes ke liye bahut zyada lenient system nahi hai. But still I'll say ki aisa nahi hai. Bahut sari cheeze pichle 1.5 saal mein improve hui hain. And I'm sure in the time to come they will improve. का चाहे मैं कहता हूँ commissioner level पे हो, there should be some procedure of rectification. Let it go to the commissioner. I totally agree sir. मैं आपको इसमें एक practical problem बताता हूँ क्या है। आपने शायद notice नहीं किया होगा, 29 अगस्त 2018 को original law में एक amendment act pass हुआ है। 29 अगस्त में president assent भी आ गया, gazette of India में publish भी हो गया। बट अभी तक वो इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। उसका बहुत सिंपल रीजन है कि जितने भी स्टेट्स हैं उन सब को सिमिलर एक्ट पास करने हैं अपनी स्टेट असेंबलीज में। जब तक वो पास नहीं होंगे तो जो सीजीएसटी एक्ट है या आईजीएसटी एक्ट के चेंजेस हैं उनको इंप्लीमेंट करने से बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल नया लॉ जो है, पुराने लॉ में ये था कि आप मोटर कार खरीदेंगे तो आपको कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप उसका इंश्योरेंस कराएंगे, रिपेयर मेंटेनेंस, टायर बदलेंगे तो आपको उसका क्रेडिट मिल सकता है। देयर वाज एन एंबिगुअस सिचुएशन इन द प्रीवियस लॉ, बट अभी उन्होंने जो 29 अगस्त को जो लॉ पास हुआ है, जो अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ, उसमें बहुत क्लियरली लिख दिया है कि एनी सर्विसेज रिलेटेड टू मोटर कार यू विल नॉट गेट द इनपुट टैक्स। तो अगर आप अपनी गाड़ी सर्विस करा रहे हैं, गाड़ी का टायर चेंज करा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, उसका इनपुट टैक्स नहीं मिलेगा, ये लॉ में लिखा गया। लेकिन कोरिस्पॉन्डिंग स्टेट एक्ट अभी तक नहीं चेंज हुए क्योंकि उसके लिए सारी 29 जगहों पे आपको असेंबली से वो पास कराना है। तो जब तक वो पास नहीं होता तब तक एक टैक्स मिल जाएगा, एक टैक्स नहीं मिलेगा, तो बहुत जो सिचुएशन पहले हुआ करती थी वही दोबारा आ जाएगी। इसलिए वो लोग वेट कर रहे हैं कि सारे के सारे स्टेट जब पास करेंगे उसके बाद ये लॉ बनेगा। तो अभी एवरी टाइम यू हैव टू डू द सेम, यू वांट टू मेक वन चेंज इन द लॉ, यू हैव टू मेक 31 चेंजेस एंड ऑल द स्टेट असेंबलीज विल हैव टू पास in their respective assemblies before it becomes a law. So GST बनाने के बाद बहुत सारी ऐसी practical difficulties भी जो पहले नहीं थी। पहले तो जिस state का मन करता था वो अपने state में law change कर देता था। But अब तो जो भी change होना है वो GST council पहले decide करेगी,
फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी और 31 स्टेट्स की असेंबलीज करेंगी, उसके बाद जाके वो लॉ बनेगा। सर इसके अलावा एक और पॉइंट मैं एम्फसाइज करना चाहता हूं, वो है जीएसटी एनुअल रिटर्न्स और जीएसटी ऑडिट। सो एनुअल रिटर्न्स सभी एसएससीज को फाइल करना है, 31 दिसंबर 2018 इज द डेडलाइन फॉर फाइनेंशियल ईयर 17-18, 31 मार्च 18 तक की एनुअल रिटर्न एवरी एसएससी हैज टू फाइल। जिसके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको रिटर्न फाइल करना है, और जितने नंबर है अगर अलग अलग स्टेट्स में, इफ यू आर वर्किंग इन मोर देन वन स्टेट, देन एवरी स्टेट यू हैव टू फाइल एन एनुअल रिटर्न, देयर इज नो एक्सेप्शन। एंड द अदर थिंग इज जीएसटी ऑडिट। जीएसटी ऑडिट उन्हीं को फाइल करना है जिनकी एनुअल टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है। तो जितने भी लोग जिनकी टर्नओवर, एनुअल टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है, उनको जीएसटी ऑडिट भी कराना है। ऑडिट मैंडेटरीली या तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट कर सकता है या एक सीएमए कॉस्ट अकाउंटेंट कर सकता है। तो जितनी भी 2 करोड़ से ज्यादा की टर्नओवर वाले एसएससीज हैं उनको जीएसटी ऑडिट भी कराना है इन एडिशन टू एनुअल रिटर्न। एनुअल रिटर्न हैज टू बी फाइल्ड बाय एवरी सिंगल एसएससी। एक और प्रोविजन मैं जस्ट हाईलाइट करना चाहता हूं, जो एडवांस रूलिंग का प्रोविजन है। मेरे ख्याल से जब से एडवांस रूलिंग अथॉरिटीज बनी है, कम से कम 400 से ज्यादा एडवांस रूलिंग डिसीजंस ऑलरेडी आ चुके हैं। तो कोई भी अगर कंटेंशियस इशू है जिसका क्वेश्चन का आंसर हमें नहीं मिल रहा है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज गुड टू रेफर एनी ऑफ द एडवांस रूलिंग गिवन बाय एनी स्टेट अथॉरिटी। आप बहुत सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर एडवांस रूलिंग से मिल जाएंगे जो काफी हद तक लीड करते हैं गवर्नमेंट की पोजीशन को। एक दो एग्जांपल्स मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। जैसे एक अभी रिसेंटली एडवांस रूलिंग आई है, उसमें उन्होंने कहा कि जो लोग कार्स में डील करते हैं, जो मोटर कार सेल परचेज का काम करते हैं, उनके यहाँ एक बड़ा कंफ्यूजन था कि वो हर साल करोड़ों रुपए की डेमो कार्स खरीदते हैं, तो डेमो कार्स का इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस पे बड़ा कंफ्यूजन था। क्योंकि कार, मोटर कार जो है उसमें आईटीसी मिलने के सिर्फ 3 ही तरीके हैं। जब आप गाड़ी परचेज करके आगे सेल करेंगे, जो डीलर नॉर्मली करते हैं परचेज सेल करते हैं, तब आपको मिलेगा, या आप कोई मोटर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन चलाते हैं तब आपको मिलेगा, या आप गाड़ी किराए पे देने का काम करते हैं तब आपको मिलेगा, अदरवाइज मोटर कार का इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। तो ये तीनों सिचुएशन में एक डेमो कार फिट नहीं होती है, और जो बड़े बड़े डीलर हैं वो करोड़ों रुपए की डेमो कार्स लेते हैं, और उस पे कार के ऊपर जो जीएसटी का रेट है वो 28% है और उसके ऊपर सेस लगती है, तो एक ह्यूज इंपैक्ट होता है उसका। अभी रिसेंटली महाराष्ट्र अथॉरिटी ने एक जजमेंट दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि डेमो कार्स का इनपुट टैक्स क्रेडिट डीलर्स के लिए अलाउड है, सो यू कैन क्लेम डेमो कार्स, द इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑन डेमो कार्स। लाइकवाइज कंस्ट्रक्शन के केस में बहुत सारे एग्जांपल्स आए हैं कि अगर आपने विद मटेरियल कंस्ट्रक्शन कराया है तो कौन से आइटम का क्रेडिट मिलेगा, कौन से का नहीं मिलेगा। बहुत कंफ्यूजन था कि अगर आप एक फैक्ट्री में लिफ्ट लगाते हैं तो लिफ्ट का क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा, होटल में स्विमिंग पूल बनाते हैं तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, ऑफिस में फर्नीचर लगाते हैं तो क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ऑलमोस्ट एवरी सच क्वेश्चन विच इज अ कंटेंशियस क्वेश्चन, देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस विच हैव बीन आंसर्ड थ्रू एडवांस रूलिंग्स। So, अगर कभी कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जिसका आंसर स्ट्रेट फॉरवर्ड समझ में नहीं आता तो उसको एडवांस रूलिंग से रेफर। एक मैं पर्सनली ये रेकमेंड करूंगा सर कि आप अपने अकाउंट्स डिपार्टमेंट में या जहां पे भी रिटर्न फाइलिंग होती है, कंप्लायंस होती है, वहां एक छोटा सा कंप्लायंस चार्ट बना के उनके सामने लगाएं, क्योंकि इतनी ज्यादा फ्रीक्वेंट रिटर्न फाइलिंग और बाकी सब कंप्लायंसेस हैं कि कोई भी डेडलाइन मिस होना ठीक नहीं है। सो इट इज एडवाइजेबल अगर आपके अगेंस्ट कोई छोटा मोटा ऑर्डर भी आ गया, द पॉइंट व्हेन द गुड्स आर मूविंग आउट ऑफ योर फैक्ट्री, सो इन मेनी केसेस देयर विल बी हायर जीएसटी सेल बट लोअर एक्सपोर्ट सेल इन योर बैलेंस शीट, बिकॉज फॉर द एंड ऑफ द ईयर, फॉर एग्जांपल इफ यू आर एक्सपोर्टिंग फ्रॉम नवा शेवा मुंबई, सो हो सकता है कि आपका दिल्ली में जो माल 20 तारीख को यहां से आपकी फैक्ट्री से एग्जिट हो गया वो 30 तारीख तक उसका शिपिंग बिल फाइल ही नहीं हुआ। So, जब ऑडिटर आपकी बैलेंस शीट बनाएगा तो वो बोलेगा कि ये सेल अप्रैल में जाएगी क्योंकि अभी इसका शिपिंग बिल फाइल नहीं हुआ, लेकिन जीएसटी रिटर्न में वो मार्च में ही जाएगी क्योंकि 20 तारीख को उसका जीएसटी इनवॉइस कट गया है। सो देयर विल बी अ ह्यूज रीजन ऑफ डिफरेंस बिटवीन द जीएसटी रिटर्न टर्नओवर एंड द टर्नओवर शोन इन योर बैलेंस शीट। सो ये बात हमेशा ध्यान में रखनी है कि अगर आपकी बैलेंस शीट और जीएसटी रिटर्न की फिगर्स में कोई डिफरेंस है तो कोई जरूरी नहीं कि कहीं गलती हुई है। There are so many other reasons because of which your GST return may have different figures than your profit and loss account in the audited balance sheet.
See, in GST, I'll take you to a very interesting point, a provision in the GST. There is a concept called distinct person, which is a unique concept for the first time they have brought in the GST. So what they mean by distinct person is, if you have your, warehouses or whatever kind of business places in multiple states, then every such business place will be considered to be a distinct person. So for that matter, everything that you are sending out from, say, Delhi to US, these are being transacted between two distinct persons, though it is the same company. So while from the accounting perspective, the ownership of the goods is not transferred to your customer, it still stays with you. So when you make your balance sheet, then you are not going to show that as your sale because the ownership still lies with you. But from GST perspective, it still becomes your supply, because one, GST doesn't work on the concept of sale. It says that anything which is supplied is taxable. And second, supply means supply between two distinct persons also. So distinct person means that if you have one place in Mumbai and one place in Delhi, so any transaction happening between Delhi and Mumbai also will be, so anything that you're transferring even within from one state to another within India, not for a sale to third party purposes, will not tantamount to your sale for the company as your accounting, but it will still tantamount to supply for GST, and the taxes are to be paid on that. State transfer, and that is it. Do we need to register this this showroom as well? Unless you want to claim the input tax credit which is getting accumulated in Delhi office. Because what will happen is, every time you send some samples to Delhi office, you're charging taxes. Yes. And those taxes are getting accumulated in Delhi. But in Delhi, you're not registered at all. So obviously, you're losing all the credits. Otherwise, you would have taken the input tax credits had you been selling something from your Delhi showroom. But since you're not doing it and you're happy with that, there is no need for you to get registered. Because the registration requirement is very simple. It says that from wherever you are making outward taxable supplies, you have to take registration. So in Delhi, you're not taking any outward taxable supply, so you don't need to take registration at all. But there is one condition which you need to be mindful about, that there is a provision of reverse charge also. And reverse charge is applicable on the transportation, on the GTA also. File नहीं करते हैं, आपको समस्या आती है, तो उसमें penalty है. पर एक law में ये भी system है कि अगर हमें अपना refund समझ नहीं मिलता है, लेकिन जो RFD 02 है, जो एक्नॉलेजमेंट है, वो एक्नॉलेजमेंट भी टाइम पे नहीं लिया. अगर आपके पास लेजिटिमेट एक्नॉलेजमेंट है, तो आप डेफिनेटली यू कैन गो एंड आस्क फॉर योर इंटरेस्ट. अगर आपको 15 दिन में रिफंड नहीं मिला है, तो जो इंटरेस्ट का प्रोविजन है वो आपके लिए बिल्कुल अवेलेबल है, वो आज भी अवेलेबल है, आप ले सकते हैं. सर, मैं बनारस से हूं. जी, बनारस से. और आप जानते हैं कि पीएम मोदी जी को सांसद क्षेत्र है. जी, वहां पे अभी तक हमारे स्कूल स्कूटर उनको एक लोग को भी रिफंड नहीं मिला. एक लोग को भी कभी मतलब रिफंड नहीं मिला. अच्छा जी, वहां पे कई बहुत सारे स्कूटर जो जो साड़ी के हैं, कोई कारपेट के हैं, और कोई हैंडीक्राफ्ट के हैं. जी, किसी को भी अभी तक मतलब रिफंड नहीं मिला है. ठीक है. और सेकंड सर, जैसे आप लोगों को कोई मतलब इससे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन छोटे स्कूटर है, अगर हम देखें तो 12% हम हर शिपमेंट में 12% अगर एडजस्टिव पैड कर रहे हैं, सपोज दैट, तो वो हमारी कहने की पूंजी ही फंस रही है, कैपिटल है ना, वो भी रिफंड नहीं हो रहा है और वो फंस रहा है. वो क्या है, वो हमारी पूंजी तो फंस रही है, और एक समय ऐसा आएगा कि हम खत्म हो जाएंगे फिर, अगर समय से रिफंड नहीं किया. सर, ये तो देखिए, ये तो एक पॉलिसी, पहली बात तो ये कि बनारस में रिफंड नहीं मिला मेरे लिए भी बहुत सरप्राइजिंग है, बिकॉज दिल्ली एनसीआर में तो आई थिंक मोस्ट ऑफ द पीपल आर नाउ गेटिंग रिफंड. सो वहां मोदी जी ने क्यों नहीं दिया अभी तक, उनको लग रहा है घर की बात है, बाद में देख लेंगे. तो इनफैक्ट सेकंड से सर क्वेश्चन आता हूं, हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट प्रोसेसर काउंसिल फॉर हैंडीक्राफ्ट्स, वी आर हैंडीक्राफ्ट टैक्स 12% है ना, सारी टेक्सटाइल ऑफ इंडस्ट्री में हैंडीक्राफ्ट भी आता है सर, कारपेट भी आते हैं सर, एवरीथिंग आता है. एडवांस कारपेट पर जीएसटी कितना है, हो गया है रेपो रेट डाउन टू 5%, साड़ी पे 5%, हैंडीक्राफ्ट ट्वाइस, वुडन ट्वाइस, स्टोन ट्वाइस 20 रुपीज, हैंडी रुपीज 80 रुपीज, हमारी मार्जिन कितनी होती है, पर टैक्स कितने हैं 12%. व्हाई सर, आपका पॉइंट लेजिटिमेट है, लेकिन ये फोरम आई थिंक उसके लिए ठीक नहीं है. नहीं, बिकॉज़ वी कैन ओनली टॉक अबाउट लॉ. सर, आप अगर आप
आपके फोरम को अगर आपके थ्रू अगर नहीं मैसेज आएगा गवर्नमेंट के पास तो फिर किसके थ्रू जाएगा? नहीं सर, हमारे थ्रू फोरम डेफिनेटली मैसेज जाएगा और एपीसीएच में प्रयागता साहब बैठे हैं और रावत साहब बैठे हैं तो दे विल नोट योर कंसर्न। बिल्कुल सर। सर हैंडीक्राफ्ट पे प्रीवियस गवर्नमेंट जो भी रहा हो एबीसीडी आई डोंट नो लेकिन कभी हैंडीक्राफ्ट पे 12% टैक्स नहीं था। इट्स ट्रू। सुनो मेरी बात, और जीएसटी की बात में है वो दूसरा हिंदुस्तान है, इसके पहले आप जो भी जिंदगी जिए उस चैप्टर को वही बदल कर दीजिए। अब हमें वी हैव टू लर्न टू पे टैक्सेस। हम लोग जो ये बार बार डिबेट कर रहे हैं कि साहब हैंडीक्राफ्ट पर टैक्स नहीं था, टैक्स नहीं रहना चाहिए, तो अभी जितना भी रेशनलाइजेशन हुआ है और जितनी भी मेहनत मनोज जी ने हम लोगों ने सबने की है, वी आर एट ए वेरी वेरी रीजनेबल सिचुएशन। इफ वी स्टिल कीप ऑन डिबेटिंग अबाउट इट कि यार इसकी रेट कम हो जाए, साड़ी में ये है, उस पर ये है, इस पर ये है, देखो सरकार अब और सुविधा रेटों में देने में, और फिर जो एक्सपोर्ट कर रहा है, एक्सपोर्ट तो जीरो रेटेड है, आप जो भी जमा दे रहे हो कैपिटल जरूर फंसेगी आपकी, लेकिन बाद में तो सब आपको वापस मिल ही रहा है ना। सर एक्चुअली देखिए, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से आपकी जो एलओई डेट होती है, कुछ लोग फॉलो करते हैं शिपिंग बिल डेट और कुछ लोग फॉलो करते हैं एलओई डेट। अकाउंटिंग एंगल जिसमें आप ये मान, बेसिकली अकाउंटिंग क्या कहता है सर, सेल तब मानी जाएगी जब आपकी रिस्क और रिवॉर्ड ट्रांसफर हो जाती है टू दी बायर, और रिस्क रिवॉर्ड आपके अग्रीमेंट पे डिपेंड करता है कि आपने पार्टी के साथ क्या अग्रीमेंट किया है। डोमेस्टिक के केस में सिंपल एग्जांपल लेते हैं, आपका एक्स फैक्ट्री अरेंजमेंट है कि फैक्ट्री के गेट पे माल आपने दे दिया, उसके बाद उसकी जिम्मेवारी खरीदने वाले की हो गई। आपकी फैक्ट्री दिल्ली में है, कैलकटा का एक आदमी लेने आया, आपने गेट पे डिलीवरी दे दी तो सेल खत्म हो गई। उसके बाद अगर रस्ते में कहीं चोरी हो गया, टूट गया, तो वो माल उसका है। दूसरा तरीका एफओआर होता है जिसमें हम कहते हैं कि हम दिल्ली से माल कैलकटा आपके स्टोर तक पहुंचाएंगे, अगर रस्ते में टूट गया, खराब हो गया, तो वो जिम्मेवारी हमारी है। उस केस में रिस्क रिवॉर्ड ट्रांसफर होता है जब वो कैलकटा पहुंच जाता है। तो अकॉर्डिंगली एक्सपोर्ट में ये माना जाता है कि जिस दिन आपने शिपिंग बिल फाइल कर दिया या आपने एलओई जनरेट हो गया, उस दिन वो सेल मानी जाती है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। सो अगर मुझे बैलेंस शीट में ये देखना है कि मेरी सेल कौन सी, क्योंकि इनकम टैक्स मुझे पे करना है एज पर बैलेंस शीट सेल्स एंड परचेजेस, तो मेरी जो अकाउंटिंग नॉर्म्स है वो कहीं जीएसटी से चेंज नहीं हो सकती। जीएसटी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है। पहली बात, जीएसटी सेल को रिकॉग्नाइज नहीं करता है सच। जीएसटी में अगर आप सप्लाई की, जीएसटी लगता है सप्लाई पे, सेल पे नहीं लगता। सप्लाई की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे तो वो कहता है सप्लाई इंक्लूड्स सेल, ट्रांसफर, बार्टर, लीज, लाइसेंस, एक्सचेंज, रेंटल। तो पहली बात तो ये कि सप्लाई इज मच मोर वाइडर देन सेल। सप्लाई तो मान लीजिए आपकी दो फैक्ट्रियां हैं, एक कैलकटा में है, एक दिल्ली में है, तो आप कैलकटा फैक्ट्री से जब दिल्ली में कुछ भेजेंगे वो भी सप्लाई है, उस पर भी जीएसटी लगेगा। लेकिन जब आप बैलेंस शीट बनाएंगे तो वो सेल नहीं है, क्योंकि वो तो आप ही का माल है, दिल्ली से उठ के कैलकटा जा रहा है, कैलकटा से दिल्ली आ रहा है। तो पहली बात तो ये सर, जीएसटी रिटर्न में क्या सप्लाई होगा और अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सेल क्या होगा, इन दो चीजों में फर्क है। तो अकाउंटिंग में एक्सपोर्ट जनरली तब माना जाता है जब आप शिपिंग बिल फाइल कर देते हैं, और जीएसटी में सप्लाई तब माना जाता है जब आपकी गुड्स का मूवमेंट शुरू हो जाता है आपकी फैक्ट्री से। आप फैक्ट्री से जैसे ही गाड़ी मूव करेंगे, दैट इज द लास्ट पॉइंट ऑन विच यू कैन इशू द इनवॉइस। उसके बाद आप इनवॉइस जीएसटी में इशू नहीं कर सकते। तो वो पॉइंट हो जाता है जैसे ही आपने जीएसटी इनवॉइस बनाया, तो वो ऑटोमेटिकली आपकी सप्लाई होगी, आपकी उस महीने की रिटर्न में जाएगी। 31 तारीख की रात को 11:59 पे भी अगर आपने एक इनवॉइस रेज किया, बहुत सारे लोग ईआरपी सिस्टम में काम करते हैं और उसमें टाइम भी रिकॉर्ड हो जाता है,
तो अगर आपने एक इनवॉइस रात को 11:59 पे 31 मार्च को रेज किया तो वो आपके लिए सप्लाई हो जाएगी फॉर द फाइनेंशियल ईयर 17-18, लेकिन उसका शिपिंग बिल 10 दिन बाद बनेगा तो वो 10 अप्रैल में चली जाएगी, आपका ऑडिटर उसको सेल नहीं मानेगा लेकिन जीएसटी रिटर्न में वो सप्लाई हो जाएगी। जीएसटी मतलब जो आप फैक्ट्री से तभी डेट डालेंगे? हाँ सर, फैक्ट्री से निकलने से पहले इनवॉइस बनना चाहिए। नहीं अगर जॉब वर्किंग के कॉन्टेक्स्ट में मान लीजिए मैं एक किसी को छोटा वेंडर को छोटा सा काम के लिए मतलब डाइंग के लिए भेज रहा हूँ। जी सर, ही इज नॉट इन जीएसटी बट मेरे को देनी पड़ेगी तो सप्लाई हो गई तो नहीं। नहीं, जॉब वर्क में सर स्पेशल प्रोविजंस लगते हैं, जो मैंने अभी शुरू में बात की थी ITC 04, उसकी रिक्वायरमेंट इसीलिए है बिकॉज इफ यू आर सेंडिंग सम गुड्स फॉर जॉब वर्क आउटसाइड योर फैक्ट्री प्रेमिसेस एंड यू आर फाइलिंग योर ITC 04 रेगुलरली देन यू डोंट नीड टू पे एनी टैक्स ऑन दैट बिकॉज नो रिक्वायरमेंट ऑफ टैक्स पेमेंट अराइजेज व्हेन यू आर सेंडिंग सम गुड्स ओनली फॉर जॉब वर्क एंड दे आर बाउंड टू कम बैक। सप्लाई की डेफिनेशन में ये फॉल करता है लेकिन एक स्पेशल प्रोविजन से जॉब वर्क को बाहर किया गया। प्रोविजन कर दिया जी, सेक्शन 143 है पूरा जॉब वर्क का, जिसमें यही प्रोविजन है कि आपको बिना टैक्स पे किए जॉब वर्क के लिए माल भेज सकते हैं। सर, ये तो सप्लाई और डेट ऑफ एक्सपोर्ट हम एक ही मानते हैं तो ये प्रॉब्लम होगी क्या? अगर आप डेट ऑफ सप्लाई और डेट ऑफ एक्सपोर्ट एक ही मानते हैं तो क्या प्रॉब्लम होगी? आइडियली प्रॉब्लम होगी सर, अगर आपके शिपिंग बिल्स बाद में फाइल होते हैं तो प्रॉब्लम होगा और वो आपका ऑडिटर भी एग्री नहीं करेगा। अभी तक तो यही प्रोसीजर बताया हुआ है कि भी जो डेट ऑफ सप्लाई है फैक्ट फ्रॉम द फैक्ट्री देयर इज अ डेट ऑफ एक्सपोर्ट, हम तो उसी साथ एंटी सप्लाई हो रही है यार, एक बार रिटर्न जाता है ना उसमें तो सिर्फ वो शिपिंग बिल की डेट बाद में फाइल कर देते हैं, डेट ऑफ सप्लाई इज 31 मार्च और डेट ऑफ शिपिंग बिल इज इन अप्रैल। वो सर पहली बात तो ये कि मुझे लगता नहीं है कि आपके ऑडिटर भी इस बात को एग्री करेंगे और वो गलत है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से तो ये सेल नहीं है। जो आपका माल अभी फैक्ट्री से निकला है और पोर्ट पे पहुंचा ही नहीं है वो सेल नहीं हो सकता, वो एक्सपोर्ट नहीं हो सकता, सिर्फ सप्लाई हो सकता है। चलिए सर, मेरे ख्याल से अब कार्यक्रम समाप्त करें। थैंक यू। रिक्वेस्ट ईटी सर एंड प्रहलाद का जी टू रिलीज अ बुक रिटन बाय मिस्टर गोयल। दिस इज हिज फोर्थ बुक ऑन GST, and the very fact that it's a very thick book indicates that thank you sir, and many congratulations to Mr. Goyal. We'd like to present a memento to Mr. Goyal. I request Shri Obri Prahladka ji. Thank you, sir. Thank you.